जैसे हमारे वीडियो में कुछ ऐसे इमेजेस या कुछ ऐसे टेक्स्ट रहते हैं जहाँ पर क्या है कि हम सिंपल तरीके से अगर इस तरीके से शो करें तो उतना अच्छा नहीं लगता है। पर अगर उसी में मैं थोड़ा इफेक्ट डाल दूँ, जिससे अगर देखें तो यहाँ पर एक टेक्स्ट आ रहा है तो इस पर क्या कि अलग प्रकार से यहाँ पे साउंड आ रहा है, और यहाँ पे इमेज आ रहा है तो अलग प्रकार से यहाँ पे उसका साउंड है। तो हम किस तरीके से साउंड इफेक्ट ऐड करें अपने वीडियो में कि अगर टेक्स्ट आ रहा है तो अलग तरीके का यहाँ पे साउंड हो, और अगर वीडियो आ रहा है अगर इमेजेस हम यहाँ पे इंसर्ट कर रहे हैं तो अलग तरीके से यहाँ पे इमेजेस पर जो साउंड है वो अलग है। ठीक है, तो हम किस तरीके से यहाँ पे साउंड इफेक्ट ऐड करें अपने यूट्यूब वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि कैसे आप क्या है कि कहाँ से ये साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे हम अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाएं। ठीक है, कोई भी आपका वीडियो है और क्या है कि इस साउंड इफेक्ट का नेम क्या है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि कैसे आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं, चाहे कोई टेक्स्ट यहाँ पे फ्लो करें या चाहे इंसर्ट करें या चाहे इमेज यहाँ पे इंसर्ट करें, सब कुछ। ठीक है, तो हम आ जाते हैं अपने मोबाइल को होम स्क्रीन पर और वहीं पर आपको बताते हैं कि कैसे आपको साउंड इफेक्ट ऐड करना है अपने वीडियो में। दोस्तों, वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट लगाने के लिए आप किसी भी एप्लीकेशन का आप यूज़ कर सकते हैं। तो जस्ट सिंपली मैं इनशॉट एप्लीकेशन यूज़ करता हूं, जो कि मुझे बहुत ही ईजी पड़ता है। ठीक है, जस्ट सिंपली आप किसी भी एप्लीकेशन एडिटिंग एप्लीकेशन को ओपन करके, ठीक है, मैं इनशॉट में आपको बता रहा हूँ किस तरीके से ऐड करना है। यहाँ पे वीडियो पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे न्यू के ऑप्शन में कोई भी आप यहाँ से वीडियो ऐड कर सकते हैं। ठीक है, जस्ट सिंपली मैं क्या हूँ कि इसी वीडियो को ऐड कर लेता हूँ, किसी भी आप वीडियो को ऐड कर सकते हैं। मैं इस वीडियो को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं कि मैं इस वीडियो को भी एडिट करने वाला हूँ। ठीक है, तो जस्ट सिंपली हम क्या है कि यहाँ पर जैसे हम यहाँ पर लिख देते हैं, पहले हम टेक्स्ट पे लगाते हैं। टेक्स्ट पे किस तरीके से लगाना है, यहाँ पे हम लिख देते हैं रिंकू। ठीक है, यहाँ पे जिस तरीके से यहाँ पे रिंकू हो गया, आप जैसे ही इसको लग गए तो इसको टेक्स्ट लिखने के बाद आपको इसको इधर उधर नहीं करना है। ठीक है, आपको इधर उधर नहीं करना है, फिर यहाँ टिक कर देना है। जिसको यहाँ पर आपको कहीं भी स्क्रॉल करना हो, ठीक है, मूव करना हो, आप उस तरीके से इसको कर लीजिए, फिर डन करिए। उसके बाद ऑडियो के सेक्शन पे क्लिक करिए, फिर उसके बाद म्यूजिक पर, म्यूजिक के कन्वर्ट माई म्यूजिक। ठीक है, जितना म्यूजिक होगा सब कुछ यहाँ पर आपका आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, जस्ट सिंपली जो भी यहाँ पे जो पेन है, ठीक है, पेन क्लिकिंग हम इसको यूज़ करेंगे किसके लिए, उसके लिए, टेक्स्ट के लिए, और इसका जो ऑडियो फुल कर देंगे। तो हम इसको क्या है कि थोड़ा इधर कर देंगे, तो फिर आपको देखिए किस तरीके से सुनाई देगा। ठीक है, सुनिए, इस तरीके से आपको सुनाई देगा। ठीक है, अब उसके बाद हम क्या है कि यहाँ पर आ जाते हैं कि हम कोई इमेज अगर इंसर्ट करा रहे हैं, जैसे कोई भी इमेज, ठीक है, इसको हम जस्ट सिंपली इसको इस तरीके से स्प्लिट करके डिलीट कर देते हैं। इमेज के लिए हमें करना क्या पड़ेगा, जैसे हम कोई भी इमेज यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, जैसे हम यूट्यूब का ही यहाँ पे ले लेते हैं। ठीक है, इसको देखें, इमेज जैसे यहाँ पे अगर हमें इमेज लगाना है तो इस पर क्लिक करके यहाँ पे इमेज पे आइए, कोई भी इमेज यहाँ पे सिलेक्ट करिए। ठीक है, इस तरीके से जैसे ये इमेज हो गया। ठीक है, और ये जो है इसको ऐसे ही रहने देना है एज इट इज। उसके बाद ऑडियो के क्लिक करना है, फिर म्यूजिक पर, फिर माई म्यूजिक, फिर ये जो पॉप है इसको यूज़ करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एक बड़ा सा जो पिक टाइप का, ठीक है, एक यहाँ पे लाइन टाइप का देखने को मिलेगा। तो इस लाइन को इस तरीके से उस पर टाइप करके आपको इस तरीके से कर देना है। उसका मैं मतलब आपको बताता हूँ। ठीक है, जैसे हम इसको चालू करेंगे फिर आप देखिए आपको इस तरीके से यहाँ पे साउंड सुनाई देगा। ठीक है, पॉप टाइप का। अब इसको फुल कर सकते हैं जो कि ज़्यादा सुनाई दे। फिर हम आपको यहाँ पे सुनाते हैं। जब इमेज जब आएगा तब क्या है कि यहीं पे क्या है कि साउंड आएगा। उससे पहले करेंगे तो पहले आपका इमेज आ जाएगा, साउंड बाद में आएगा। तो इसको हम डाउनलोड कहाँ से करें, देखिए आप इसको जस्ट सिंपली क्या करिए कि YT स्टूडियो अपने मोबाइल में लॉगिन कर लीजिए। लाइब्रेरी के सेक्शन में जाइए, यूट्यूब म्यूजिक लाइब्रेरी जो है वहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेगा आपको। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करके, ठीक है, वहाँ पे फिर आपको सर्च करना है पॉप और पेन क्लिकिंग। इन दोनों के क्या है कि आपको डाउनलोड कर देना है और ऑटोमेटिक क्या है कि आपके मोबाइल में आ जाएगा। अगर मोबाइल में डाउनलोड करेंगे तो मोबाइल में आ जाएगा यहाँ पर। ठीक है, ऑडियो के सेक्शन में। तो इस तरीके से आप क्या है कि साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं अपने वीडियो में। ठीक है, और उसका मैंने नाम भी बता दिया, उस साउंड इफेक्ट का नाम क्या है। तो इस तरीके से आप साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं अपने वीडियो में। ठीक है दोस्तों, और क्या क्या अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करेंगे। तो इस तरीके से आप अपने यूट्यूब वीडियो में साउंड इफेक्ट को ऐड कर सकते हैं।